हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ नीलेश कुमार और आप देख रहे हैं ट्रैवलिंग एनके। आज इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कानपुर का चिड़ियाघर। तो चलिए शुरू करते हैं चिड़ियाघर का सफ़र। तो गाइस ये हमारा बाहर का लोकेशन है। ये हमारा एंट्री पॉइंट है। आगे यहाँ से हम टिकट लेंगे और टिकट लेने के बाद फिर हम जाएंगे। तो गाइस हमने टिकट ले लिया है और यहाँ पे हम टिकट चेक करवाते हुए आगे जाएंगे। तो गाइस हमारा ये एंट्री पॉइंट है। यहाँ पे बहुत सारे झूले वगैरह लगे हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ से हमारा अंदर चिड़ियाघर का रास्ता शुरू होता है। गाइस हम अंदर आ चुके हैं और यहाँ पे देखते हैं हमको सबसे पहले क्या देखने को मिलता है। और चलते हैं, आपको दिखाते हैं चिड़ियाघर के सारे जीव जंतु जितने भी हैं। बारी बारी से एक एक आपको दिखाएंगे कौन कौन से यहाँ पे जानवर मिलते हैं। तो गाइस यहाँ हमारा पंछी विहार शुरू होता है। यहाँ से हम पंछी आपको दिखाएंगे आगे। गाइस हमारा पंछी विहार का मेन पॉइंट यहाँ पर है। हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग तरीके के पंछी मिलेंगे। गाइस ये मकाओ है। यहाँ पे हम देखते हैं मकाओ कहाँ पर है। ये हमारा ऊपर छिपा बैठा है। ऊपर बहुत है तो इसे साफ दिखाई नहीं दे रहा है। वैसे हमारा काकाटिल पक्षी है और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे पक्षी बैठे हुए हैं।
तो गाइस पंछी अभी हमने आपको दिखाया, अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं हमको क्या मिलता है। बारी बारी से हम इस चिड़ियाघर के जितने भी जानवर हैं, पंछी हैं, जीव हैं, जितने हैं, हम आप सबको दिखाएंगे बारी बारी से एक एक करके। गाइस हमारा ये भालू का गुफा है जिसमें भालू रहता है, लेकिन अभी भालू अंदर है तो हमको दिखाई नहीं दे रहा है। हम दिखाना चाहेंगे कि ये एक भालू आया बाहर, वहाँ पर नहीं। गाइस हमारा यहाँ पे बंगाल टाइगर है। गाइस हमारा यहाँ पे सेल्फ़ी पॉइंट है, हम यहाँ पर रुककर थोड़ा हम सेल्फ़ी और फ़ोटोज़ लेंगे, फिर इसके बाद आगे हम दिखाएंगे आगे के जानवर जो भी हैं। तो गाइस यहाँ पर हमने काफ़ी सारी फ़ोटोज़ खींच चुके हैं। अब आगे चल के हम इससे आपको जानवर दिखाते हैं, कहाँ पे कौन से मिलते हैं। कुछ तो देख ही चुके हैं आप, अब आगे देखते हैं कि क्या मिलता है हमें।